2 बजे रात में भागे घर से, अचानक पानी आ गया। कल शाम से बाढ़ आया है यहाँ पर और कोई प्रशासन के तरफ से कोई सूचना नहीं, जबकि सूचना होना चाहिए आदमी को कि भाई हाई अलर्ट पानी आ रहा है, आप लोग अपना जैसे जो हो आप लोग ये कीजिए, मैनेज कीजिए। प्रशासन के तरफ से कोई सूचना नहीं। आप लोग प्रशासन से कुछ मांग नहीं किए यहाँ पर जो अभी घर में रहा जा सकता है? हाँ, रह सकता है, लेकिन बात ये है कि पानी अभी बहुत ज़्यादा है और घर में घुसने वाला है। और दूसरा नंबर ये है कि मैंने एक मुखिया जी को भी बताया कि वीडियो साहब को बताया, प्रखंड विकास पदाधिकारी को, कि आप एक स्टीम का यहाँ पर स्टीम दिया जाए, क्योंकि आना जाना बहुत ही मुश्किल टफ है, क्योंकि इसलिए कि यहाँ पर बहुत सारे गांव हैं जो ऐसे घर हैं जो सभी घरों में पानी भरा हुआ है और कोई अभी तक सरकार की तरफ से कोई मुआवजा अब तक नहीं आया है, ना ही कोई देखने आया है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, इससे क्या निपटाना चाहिए, कैसे मतलब इसको सुधार किया जाए कि बाढ़ नहीं आया, बाढ़ आए भी तो किस तरह से मतलब इसका सही ढंग से इस्तेमाल किया जाए कि आदमी को बचाया जाए, आदमी को राहत मिले। रात को यहाँ पर आए हैं? 2 बजे रात में। और कितना बाल बच्चा से आप लोग आए हैं? है 15-16 सब परिवार मिला करके। अच्छा, वहाँ पर जो घर क्या डूब गया है? जी डूब गया है सब ठोकर। तो खाने पीने के लिए कुछ सरकार की तरफ से कुछ नहीं मिला है अभी तक। क्या उम्मीद है, सरकार की तरफ से कुछ मांग करना चाहते हैं आप? मांग तो करना चाहते हैं, घर द्वार जब डूब गया तो जमीन जगह देगा तब ना, रहेंगे कहाँ पर, खाने पीने का व्यवस्था कुछ नहीं है, खाने पीने का भी। 2 बजे रात में भागे घर से, अचानक पानी आ गया। उसका बाद यहाँ आकर के तब घर बैठा, ये मैंने पन्नी उन्नी दे करके घर बनाए हैं। अभी तक यहाँ पर हैं, घर में डूबा हुआ है पानी में। सरकार की तरफ से कुछ खाने का नहीं, कुछ नहीं मिला है। कोई आया आपके पास अभी तक? हाँ, एक आदमी आया था तो वो फोटो करके ले गया। हाँ, नंबर ले गया है। और तो अभी खाने का समय, सुबह नाश्ता हो गया, अभी खाने का समय है, आप लोग अभी तक खाना नहीं बनाए, क्या आपके पास कुछ नहीं है? नहीं, कुछ नहीं, खाना पीना कुछ नहीं है, बाल बच्चा लेकर के भूखले हैं हम लोग।